विशाल तारों से जड़े आकाश के नीचे जंगल की रात खुलती है। घने पत्तों के बीच गूंजती हुई अनदेखी जिंदगी की एक सिम्फनी। एक कोमल नदी परिदृश्य से होकर बहती है, जिसकी गहरी सतह ऊपर के आकाशीय चित्रपट को दर्शाती है। एक छोटा सा टोकरी जंगल की विशालता के खिलाफ कमजोर नदी की धारा के साथ बहती है। टोकरी धीरे धीरे हिलती है, जो प्रकृति की अदृश्य शक्तियों द्वारा निर्देशित मासूमियत का एक पात्र है। बुने हुए पालने के अंदर एक नवजात शिशु दुनिया के खतरों से बेखबर होकर गहरी नींद सो रहा है। शांत नींद बच्चे को घेर लेती है, क्योंकि जंगल देखता है चौकस सितारों के नीचे एक मूक अभिभावक। रात के आवरण में एक अकेले भेइये की आंखें धुंधली तारों की रोशनी को दर्शाती हैं, जब वह पानी के किनारे एक बच्चे को ढूंढता है। एक सहज वृत्ति से प्रेरित होकर भेड़िया बच्चे को ठंडे पानी से धीरे से खींचता है। उसकी चिंता स्पष्ट है। भेड़िया बच्चे को सुरक्षित रूप से अपने जबड़ों में लिए अपने मांद की ओर यात्रा शुरू करता है। भेड़िए का परिवार इकट्ठा होता है। उनकी आंखें जिज्ञासा और सावधानी से भरी होती हैं, क्योंकि अकेला भेड़िया पाए गए बच्चे को पेश करता है। गहरी स्वीकृति के एक क्षण में भेड़िया परिवार बच्चे को गले लगाता है, उसे अपने में से एक के रूप में अपनाता है। भेड़िए की गुफा के अंदर युवा मोगली अपने नए परिवार से घिरा हुआ अपना जीवन शुरू करता है। मोगली दौड़ना सीखता है। उसके छोटे पैर गुफा के फर्श पर धीरे धीरे पड़ते हैं, जो उसके भेड़िया भाई बहनों की नकल करते हैं। वह छलांग लगाता है और कूदता है, मजबूत होता जा रहा है। उसकी हंसी गुफा में गूंजती है। मोगली दहाड़ का अभ्यास करता है। उसके चेहरे पर एक भयंकर भाव होता है, क्योंकि वह पैक के तौर तरीके सीखता है। वह इंसान से ज्यादा भेड़िया बन जाता है, जो उनके प्यार भरे देखभाल में फलते फूलते हैं। सूर्य की रोशनी जंगल के आवरण से छनकर आती है, क्योंकि मोगली नंगे पैर घूमता है, जो बालू और बघीरा की सुरक्षात्मक उपस्थिति से निर्देशित होता है। बालू मोगली के बगल में चलता है, एक कोमल विशालकाय व्यक्ति जो एक आरामदायक चेतावनी देता है। आराम से रहो बच्चे, जितना तुम्हें चाहिए उससे ज्यादा मत लो। बाघीरा एक चिकनी छाया घने अंडरग्रोथ के माध्यम से बुनाई करता है। उसकी सतर्कता अटूट है। मोगली सावधान रहो, बघीरा चेतावनी देता है। उसकी आवाज एक धीमी जरूरी फुसफुसाहट में। खतरा हर मोड़ पर छिपा है। मोगली अपने अभिभावकों की बुद्धिमत्ता और चेतावनियों को आत्मसात करते हुए धब्बेदार रोशनी जंगल के फर्श पर नृत्य करती है। जंगल में हर कदम गहराई में जाने पर आश्चर्य और खतरे दोनों में एक कदम आगे बढ़ता है। घने जंगल के चंदवा से सूरज की रोशनी छनकर आती है, जो मोगली के रास्ते को रोशन करती है, क्योंकि वह इस हरे भरे संसार में कदम रखता है। वह हर विवरण देखता है, विदेशी फूलों के जीवंत रंग और प्राचीन पेड़ों द्वारा डाली गई छाया। मोगली विभिन्न पक्षियों की आवाजों को पहचानना सीखता है। हर एक जंगल की सिम्फनी में एक अद्वितीय आवाज हो। वह मायावी जीवों द्वारा छोड़े गए धुंधले पदचिन्हों और टूटी हुई टहनियों का पीछा करते हुए ट्रैकिंग की कला में महारत हासिल करता है। हर गुजरते दिन के साथ मोगली अधिक आत्मविश्वासी होता जाता है। उसकी चालें तरल होती हैं और उसकी इंद्रियां तेज होती हैं। वह जंगल के साथ एक हो जाता है, जीवन के जटिल जाल का एक हिस्सा, पूरी तरह से जानकार और घर पर। शेर खान की भयानक दहाड़ घने जंगल में गूंजती है, जिससे पेड़ हिल जाते हैं। जंगल शांत हो जाता है। हर प्राणी शिकारी की वापसी को महसूस करता है। छायाएं लंबी होती हैं। एक स्पष्ट भय की भावना परिदृश्य पर छा जाती है। खतरे की हवा शेर खान की मौजूदगी से भारी है। जंगल शांत हो जाता है, क्योंकि शेर खान दृश्य में प्रवेश करता है। उसके हर कदम से कच्ची शक्ति का विकिरण होता है। जंगल में डर की एक लहर दौड़ जाती है, क्योंकि बाघ की छाया उन पर पड़ती है। शेर खान की आवाज पेड़ों में गूंजती है, जो खतरे से भरी है। इंसानों का यहाँ कोई स्थान नहीं है। हर प्राणी देखता है, लकवाग्रस्त, जैसे शेर खान जंगल को अपना बताता है। सूर्य की रोशनी जंगल के फर्श को रंग देती है, क्योंकि बालू एक रास्ते से नीचे चलता है। भौहें विचार में तनी हुई हैं। मोगली घने पेड़ों के नीचे युवा शरारत से चमकती आंखों के साथ बगल में कूदता है। बालू आह भरता है। जिम्मेदारी का बोझ
उसकी आवाज में भारी है। हमें एक योजना की जरूरत है। मोगली मुस्कुराता है, उसका उत्साह उमड़ता है। मेरे पास एक विचार है। सूर्य की रोशनी जंगल के फर्श को रंग देती है, क्योंकि मोगली उभरता है, जो हरे भरे पत्तों से घिरा हुआ है, जो युवा संकल्प का प्रतीक है। उसकी निगाह दृढ़ है, उसका रुख अडिग है, क्योंकि प्रकृति का संगीत उसे घेरे हुए है। उसकी आंखों में विद्रोह की एक चिंगारी भड़क उठती है। जंगल का रक्षक आने वाले तूफान के खिलाफ खड़ा है। मोगली टकराव के लिए तैयार होते ही हवा अनकही दृढ़ता से भर जाती है। हम आग का प्रयोग करेंगे, वह घोषित करता है। उसकी आवाज नए साहस के साथ गूंजती है। शेर खान इससे डरता है। घने जंगल के आवरण के नीचे जानवरों का जमावड़ा मोगली की योजना के चारों ओर शुरू होता है। हाथी पेड़ों को उखाड़ने के लिए अपने दांतों का उपयोग करते हैं। उनके विशाल रूप धरती को हिलाते हैं, क्योंकि वे परिदृश्य को फिर से आकार देते हैं। बंदर ऊंची शाखाओं से झूलते हैं। फर और दृढ़ संकल्प का धुंधलापन, क्योंकि वे कारण के लिए बेलें इकट्ठा करते हैं। पक्षी पंखों की फड़फड़ाहट के साथ उतरते हैं, प्रत्येक अपनी चोंच में पत्ते लिए हुए जंगल के एकीकृत उद्देश्य में अपना योगदान देते हैं। मोगली घने जंगल से आगे बढ़ता है। उसके नंगे पैर जड़ उलझी धरती पर पकड़ बनाते हैं। मोगली की दृढ़ आंखों में लपटें नाचती हैं, क्योंकि वह जलती हुई लकड़ी के एक टुकड़े को पकड़े हुए है। आग आसपास के पत्तों पर नारंगी चमक बिखेरती है, जो मोगली के अटूट ध्यान को उजागर करती है। वह शेर खान का सामना करने के लिए जा रहा है। हवा अनकही तनाव और आसन्न संघर्ष से भरी हुई है। धुंधली धूप में नहाया हुआ मोगली जंगल की कच्ची शक्ति का सामना करता है। उसकी नजर एक अदृश्य खतरे पर टिकी हुई है। मांसपेशियां तनती हैं, मोगली दृढ़ता से खड़ा है। जंगल की सिंफनी फीकी पड़ रही है, क्योंकि उसका ध्यान आसन्न खतरे पर केंद्रित है। नम हवा में एक मौन चुनौती लटकी हुई है, क्योंकि मोगली की आंखें अटूट संकल्प को दर्शाती हैं। अनकहे तनाव से हवा चटकती है। मोगली का छोटा रूप मंडराते हुए साये के खिलाफ विरोध का प्रतीक है। उसकी आवाज गूंजती है, जो दमनकारी जंगल की शांति को चीरती है। इस जंगल को छोड़ दो। मोगली की विद्रोही चीख गूंजती है, जो बाघ के प्रभुत्व को चुनौती देती है। जंगल अपनी सांस रोक लेता है। शेर खान की प्रतिक्रिया का इंतजार कर रहा है। घने जंगल के आवरण के नीचे शेर खान की दहाड़ नम हवा को चीर देती है, जो शुद्ध बेमिसाल क्रोध की आवाज है। उसकी आंखें आदिम क्रोध से चमकती हैं, जो उसके क्रोध की जलती हुई तीव्रता को दर्शाती हैं। अचानक आग की एक दीवार फट जाती है, जिससे झिलमिलाती छायाएं पड़ती हैं, जो उसके दागदार चेहरे पर बेतहाशा नाचती हैं। आग की लपटें चटकने और मरोड़ने के साथ डर उसकी आंखों में झिलमिलाता है। पल भर के लिए उसके गुस्से को ग्रहण लगा देता है। उसका प्रभावशाली व्यक्तित्व हिचकिचाता है। क्रोध और अस्तित्व के बीच फंसा हुआ उसके भीतर एक संघर्ष चल रहा है। एक अंतिम पराजित दहाड़ के साथ शेर खान मुड़ता है और झाड़ियों में गायब हो जाता है। आग के खतरे से भाग जाता है। चांदनी जंगल को अलौकिक रंगों से रंगती है, लंबी छायाएं डालती है, जो रात के साथ नृत्य करती हैं। खुशी की एक लहर जंगल में छा जाती है। इसकी जीवंत ऊर्जा सरसराहट वाली पत्तियों में महसूस होती है। जंगल के जीवों के चेहरे खुशी से चमक रहे हैं, जो ऊपर शांत चांदनी को दर्शाते हैं। कथन: मोगली ने शेर खान से सभी को बचाया है। एक आवाज शांत जंगल की रात में गूंजती है। जंगल के तारों से जगमगाते चंदवा के नीचे बालू मोगली को ऊपर उठाता है, उसे खुशी के नृत्य में घुमाता है। मोगली की हंसी रात में गूंजती है, क्योंकि वह घूमता है, अंधेरे पत्तों के खिलाफ शुद्ध आनंद का प्रतीक। बालू की गर्वित घोषणा गूंजती है, उसकी आवाज में गर्माहट भरी हुई है। यह मेरा बेटा है। जंगल देखता है, भालू और लड़के के बीच के बंधन का एक मूक गवाह, जो चांद की कोमल चमक से प्रकाशित होता है। जंगल की रात के आवरण में मोगली साहस का प्रतीक है। विशाल पेड़ों के बीच एक छोटा सा आंकड़ा, उसकी बुद्धिमत्ता चमकती है। अंधेरे में एक चिंगारी, जो उसे घने अंडरग्रोथ से मार्गदर्शन करती है। उससे करुणा झलकती है। उसके आसपास के निर्दोष जीवों की रक्षा का एक मौन वादा। जंगल उसकी नाम फुसफुसाता है, छोटे बच्चे की आत्मा को स्वीकार करता है। उसका बहादुर दिल मजबूत धड़कता है, रात के साये और रहस्यों से बेपरवाह। वफादार दोस्त उसके साथ खड़े हैं।
उनकी आंखों में साझा बंधन और अटूट समर्थन झलकता है।